भूख लगी है, खाने का दे दो कुछ। भूख लगी है बेटा, जाओ फ्रिज में से चॉकलेट खा लो। मम्मा फ्रिज में तो चॉकलेट है ही नहीं। अच्छा फिर फ्रूटी पी लो वो। मम्मा फ्रूटी भी नहीं है यहाँ तो। बेटा वहीं देखो, मैंगो के पास रखे हैं। मम्मा फ्रिज में तो कुछ है ही नहीं। अच्छा नहीं मिला, चलो कोई नहीं, मैं चिप्स देती हूँ आपको, ठीक है आ जाओ। ओके मम्मा। अरे इसमें तो चिप्स का पैकेट भी नहीं है, कौन खा गया सारी चीजें? दादी से पूछती हूँ। लगता है ना अभी